हाँ जी वीरो, स्वागत है जी तुहाडा अपने यूट्यूब चैनल जट्टां दे चैनल विच जी। ऐदां दीयां होर नवीआं वीडियो वेखण लई जी अपने चैनल नूं थल्ले दिख रहे लाल बटन नूं सबसक्राइब कर लिओ। उस दी नाल लगी बैल आइकन नूं ऑल ते प्रैस कर लिओ जी, तां जो जद भी असीं अपने चैनल ते कोई नवीं वीडियो पाईए ते उहदी नोटिफिकेशन आ जो तुहाडे तक सब तो पहलां पहुंच सके ते तुसीं साडी वीडियो नूं जी आसानी नाल वेख सको। जे कोई उसे वीर ने जी किसी भी खेतीबाड़ी संद की किसी भी तरह की साधन की किसी भी तरह की ऐड अपने यूट्यूब चैनल पर लगवानी होवे जी, उसदियां 5 तो 7 फोटोआं बाकी उसकी जानकारी सानू 8875 82 250 स्क्रीन उपर दिते गए नंबर है। तुसीं WhatsApp राਹੀਂ फोटोआं ते जानकारी भेज के अपनी ऐड जो यूट्यूब जट्टां दे चैनल ते 1 या 2 दिनों के अंदर अपने चैनल ते ऐड लगवा सकते हो जी, बिल्कुल फ्री विच ऐड लावांगे जी। हाँ जी वीरो, अज दे एक होर नवीं वीडियो विच जी सारे वीरां दा स्वागत है। तो अज दी वीडियो विच जी सेल वास्ते लैके आए 4 गड्डियां बघियाऊ ने जी। सब तो पहला सेल वास्ते लैके आए जी फ्लूडिक वर्ना कार सेल वास्ते जी, मॉडल 2013 ते डीजल फ्यूल है जी। 66,425 किलोमीटर टोटल चली हुई है जी गड्डी। पंजाब नंबर है जी, आल ओके पई आ। बाकी दी फोटो स्क्रीन उपर शोरियां ने जी, कंडीशन वेख सकते हो। रेट भी ने रखा 4,75,000 रुपया रेट रखा जी, 4,75,000 रुपया। तो वीरां दा कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन उपर शोर है जी, नंबर नूं तुसीं नोट करके कॉन्टैक्ट करके जी फ्लूडिक वर्ना कार खरीद सकते हो जी। तो अगे सेल वास्ते लैके आए जी होंडा वर्ना कार सेल वास्ते आ। मॉडल 2012 मॉडल है जी, 2012 मॉडल है। सैकेंड ओनर है जी, हरियाणा नंबर है जी, HR 26 नंबर है जी कार का। पेट्रोल फ्यूल है जी। 1 लाख किलोमीटर चली हुई है जी, टोटल 1 लाख किलोमीटर चली हुई है। लाइन समय चला के चेक करके खरीद सकते हो। रेट भी ने रखा 3 लाख रुपया रेट रखा जी, 3 लाख रुपया रेट रखा। तो कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन उपर शोर है जी, नंबर नूं तुसीं नोट करके कॉन्टैक्ट करके जी होंडा वर्ना कार खरीद सकते हो। तो अगे आल्टो LX कार सेल वास्ते जी, मॉडल 2009 मॉडल है। इंश्योरेंस फुल है जी। टायर ने जो कार दे जी चारे टायरों की कंडीशन न्यू टायर पे ने जी, तो न्यू बैटरी है जी। पेट्रोल फ्यूल है तो वधिया साफ कंडीशन पई है जी। रेट भी ने रखा 1,30,000 रुपया रेट रखा जी, 1,30,000 रुपया रेट रखा। तो कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन उपर शोर है जी, नंबर नूं तुसीं नोट करके कॉन्टैक्ट करके जी आल्टो LX कार खरीद सकते हो। अगे सेल वास्ते लैके जी होंडा इनोन कार सेल वास्ते जी, मॉडल 2013, एरिया मानसा जी, फर्स्ट ओनर है। 63,000 किलोमीटर चली हुई है जी, टोटल 63,000 किलोमीटर चली हुई है। तो रेट भी ने जी तुसीं वीरां नाल कॉन्टैक्ट करके पता कर सकते हो। तो कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन उपर शोर है जी, नंबर नूं तुसीं नोट करके कॉन्टैक्ट करके जी होंडा इओन कार खरीद सकते हो। वीडियो नूं एंड तक वेखण लई जी सारे वीरां दा बहुत बहुत धन्नवाद करदे हां। बाकी जे किसी प्रकार की गलती हुई जी वीडियो तो माफ़ करो, जे किसी प्रकार की होर कमी पेशी लगी तो कमेंट कर दिओ बई। तो वीडियो नूं लाइक करो, वध तो वध शेयर करो। मिलदा एक होर वीडियो नाल जी। सत श्री अकाल जी, रब रखा। ओके बाय टाटा। वीडियो नूं एंड तक वेखण लई जी जुड़े रहो जी अपने चैनल नाल। इदां दीयां होर नवीआं वीडियो वेखण लई जी। धन्नवाद।